हिंदू फोरम कनाडा एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मकसद ये है कि बढ़ते हुए हिंदू फोबिया और हिंदू बैशिंग को रोके, काउंटर करे कनाडा में भी और वर्ल्ड वाइड भी। सैडली हम ये देख रहे हैं कि जब से मोदी जी की दूसरी सरकार बनी है तब से एक पैरानोया क्रिएट किया जा रहा है कि हिंदू नेशनलिस्ट ऑन राइस, और वो जो एक विक्टिमहुड की पॉलिटिक्स है वो इस वक्त हमें सिर्फ भारत में नज़र नहीं आ रही, कनाडा में भी अपने इंतहाओं को छू रही है। इससे पहले कि मैं अपने गेस्ट के साथ बातचीत करूं, मैं सीटीवी की कर्टसी के साथ, सीटीवी का एक न्यूज़ रिपोर्ट है उसका एक झलक आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। देखिए और सुनिए ये झलक। Anti-Muslim violence in India has sparked protests worldwide, including right here in Montreal. More than 40 people have died and thousands injured in attacks on Muslim neighborhoods in India's capital. Indian Canadians fear the worst for Muslims in New Delhi. As Muslim homes and businesses burn in the capital city of Delhi, the Indian diaspora in Montreal is calling for Canada to step up. Under Indian Prime Minister Narendra Modi, Hindu nationalism is on the rise. The largely Muslim population of Kashmir was under a communication lockdown for 6 months this year. New legislation that eases citizenship requirements for religious minorities, excluding Muslims, has sparked protests. Human rights activists gathered outside Park Metro and marched along Jean Talon in Park X, Montreal's most diverse neighborhood. Call them out. Challenge them. There is no logic to this. They hope international pressure may show the Indian government that the world is watching. तो व्यूअर्स, ये है कनाडा के एक नेशनल टीवी का पर्सपेक्टिव जो ये बता रहे हैं कि डेली राइट्स में किस तरह मुसलमानों के साथ सारी कुछ ये मुसीबतें आईं, मगर इसमें कोई जिक्र नहीं है अंकित शर्मा की हलाकत का, जो आईबी ऑफिसर थे। कोई जिक्र नहीं है उस पुलिस कांस्टेबल का जो बाय डिफॉल्ट हिंदू था, जो बेचारा मारा गया। कोई जिक्र नहीं है उन ह्यूमिलिएटेड बॉडीज ऑफ डजन्स हिंदू ब्रदर्स एंड सिस्टर्स का जो उसमें मारे गए। बिल्कुल वन साइडेड स्टोरी है ये, सीटीवी की सिर्फ स्टोरी नहीं है ये, आप न्यूयॉर्क टाइम्स उठा लीजिए, सीबीसी देख लीजिए, सीएनएन देख लीजिए, वाशिंगटन पोस्ट पढ़ लीजिए, सब में आपको एक ही स्टोरी नज़र आएगी कि जैसे आज का भारत जो है वो कोई जीनोसाइड कर रहा हो मुसलमानों का। इतनी वन साइडेड पिक्चर चल रही है, और उस पर मज़ीद जो तीली लगती है वो लगती है जो हमारे अपने भारतीय डायस्पोरा के लोग एंडोर्स करते हैं, या फिर वो अपने लफ्ज़ वेस्टर्नर मीडिया के मुंह में डालते हैं। जब ये मॉन्ट्रियल में प्रोटेस्ट हुआ जिसकी ये हमने वीडियो क्लिप दिखाई, उसी में हमारे भारतीय डायस्पोरा के लोग क्या कहते हैं, बहुत ही छोटा सा क्लिप, अगेन विद द कर्टसी ऑफ सी टी वी, देखिए और सुनिए। International pressure is extremely important. We are getting SOS messages from our friends and family all the time that something must be done. Extremist Hindu goons, along with the police and with the sanction of the state, are going to Muslim majority areas, burning Muslim homes and businesses and killing people outright. We deeply urge Prime Minister Trudeau, the Canadian government and the international community, the leaders across the world, to please speak against this and rethink their diplomatic relationship with India. Viewers, you just heard people from our own Bharati diaspora are saying that extremist Hindu goons, they are saying they are burning Muslim homes, they are saying they are carrying out genocide. These are not my words, these are words of few of our own people who are just presenting one sided of the picture, rather false picture of the situation. Today I'm joined with directors of Hindu Council of Canada, Mr. Rao and Baljeev Singh Babaji. Namaskar. Rao sahab, you just heard the words
what our mainstream media is uttering, what our community people, some of our community people, are kind of putting their words in our Western media mouth. So what is the goal and perspective of Hindu Forum Canada to counter this false narrative? So first of all, we want to counter the fake news and hoax news presented by the Western media. That is our main cause of Hindu Forum of Canada, to present the facts. And the Western media, especially in India also, some media groups are presenting distorted facts, which we have to collectively rectify the situation. And we want to make sure that people know, are aware of the facts, what is happening in India. Not only Muslims are killed, more than Muslims, Hindus are killed in New Delhi in recent riots. But nowhere in the media it says that Hindus are killed. Nobody says anywhere. But extremely all the media is only taking one-sided story. They are saying that only Muslims are killed, Hinduvada, Hindu nationalist government. These are the things they are blaming. Basically, a democratically elected government, they are blaming this. Rosa, it's not just the blame game thing. Mm-hmm. You and I probably would not emphasize who are being killed. Mm-hmm. Our emphasis is here in Canada, particularly in the diaspora, wherever we live in, the media we encounter here in our part of the world, they are targeting Hindu communities. Because in those daily riots, for instance, there was no intention of any particular group to carry out violence against any other group. It was just random riots. Why don't media over here take those riots in the perspective of the riots, first thing? And secondly, Hindu Forum Canada, how to present the true perspective of the scenario to media? So first of all, what is happening? We'll gather facts. That is our main goal, forming of Hindu Forum Canada. We'll present the facts based on supporting documents, supporting evidence, and supporting media groups and everything. So distorted facts which are presented here, we will counter the distorted facts and we will present the real facts to the Canadian public and the world media. That is the main goal forming Hindu Forum of Canada. Baljeet Bawa sir, I'm coming to you. You are also a director of this forum. तो आपको कैसे दिखता है ये जो सारा सीन पार्ट है जैसे मैंने कहा ये हिंदू मुस्लिम का इशू नहीं है ये इशू एक समाज का है जी एक समाज में राइट्स हुए अनफॉर्चुनेटली राइट्स करवाने वाले कम्युनल फोर्सेस हैं अनफॉर्चुनेटली जिनके वेस्टेड इंटरेस्ट हैं वो उन राइट्स के पीछे हैं मगर यहाँ पर कैनेडियंस एट लार्ज कैनेडियन पॉलिटिशियंस कैनेडियन मीडिया इस बात को समझ ही नहीं रहा हमारी अपनी कम्युनिटी के कुछ लोग इसको गलत पोर्ट्रेट करते हैं आप खुद कैनेडियन पॉलिटिक्स में बहुत एक्टिव हैं आपने इलेक्शन भी लड़ा तो आप अब बीइंग डायरेक्टर ऑफ हिंदू फोरम कैनेडा कैसे सजेस्ट करते हैं हाउ टू काउंटर दिस ऑल फॉल्स नैरेटिव सबसे पहले तो ताहिर जी आपका बहुत धन्यवाद जो आपने हमें इस टीवी पे ये समय दिया इस मुद्दे को सामने लाने का ये जो भी चल रहा है चाहे वो इंडिया में चल रहा है या कनाडा में हो रहा है इसके पीछे देखा जाए तो डेफिनेटली जैसे आपने कहा कि जो फैक्ट्स दिए जा रहे हैं जो सोशल मीडिया स्पेशली जो चल रहा है वो सोशल मीडिया सिर्फ एक तरफा पिक्चर दिखा रहा है उसको लेके कुछ खास ऐसी संस्थाएं हैं जो अपने इंटरेस्ट के लिए उस मुद्दे को इस तरह से दिखा रही हैं जैसे कि जिसको हम आज के दिन में इसको हिंदूफोबिया कह सकते हैं इट्स अ वेरी क्लियर थिंग दैट देयर इज डेफिनेटली अ टर्म कॉइन्ड राइट नाउ एंड हिंदूफोबिया इज ऑन राइज मैं सिर्फ यहाँ पे टोकता हूँ इंजेक्ट करता हूँ ये सिर्फ सोशल मीडिया का मसला नहीं है हमने सीटीवी की बात आपको दिखाई पर वो तो मेन स्ट्रीम मीडिया न्यूयॉर्क टाइम्स वाशिंगटन पोस्ट बीबीसी अल जजीरा क्योंकि इनके पीछे वही बता रहा हूँ इनके पीछे कुछ ऐसी संस्थाएं हैं जिनका स्पेशल वेस्टेड इंटरेस्ट है कि किसी एक को नीचे दिखा के दूसरे को ऊपर दिखाने का ना ये कम्युनल राइट्स हैं ना इनको ये कह सकते हैं कि हमारे देश में कोई ऐसा वक्त चल रहा है जिसमें कि लोगों को लोगों के साथ लड़ाया जा रहा है ठीक है थोड़े मनमुटाव होते हैं शुरू से हैं हमेशा चले हैं हिंदुस्तान एक बहुत ही बड़ी सेकुलर डेमोक्रेसी है जिसमें हम शुरू से इकट्ठा रहे हैं ये कोई नई बात नहीं है
इससे भी बड़े बड़े वहाँ हादसे हुए हैं, लेकिन उनको एक बड़े ही सही तरीके से, भाई बहन की तरीके से वहाँ पर बैठ के सुलझाया गया है। तो लेकिन आज के दिन में जो ये हुआ, जैसे आपने CTV की जो दिखाई है, इसको देख के बहुत लगता है मन को कि ये जो, इसको मैं इंटरनेशनल मीडिया कहूँगा कि इंटरनेशनल मीडिया भी इस चपेट में आ गया कि वो गलत फेक न्यूज़ को एक इस तरह से बता रहा है जैसे कि ये वहाँ सच हो रहा है, जबकि ये सिर्फ उस जगह का जो एक पर्टिकुलर बड़े ही छोटी सी जगह के ऊपर कुछ ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसको एक तरफा करके दिखाया जा रहा है एज इफ के पूरे हिंदुस्तान में वो हो रहा है। इट्स नथिंग लाइक दैट। सो हिंदू फोरम, जो हमने ये हिंदू फोरम बनाया, हिंदू फोरम कैनेडा के नाम से, इसके अलग अलग ब्रांचेज जाएंगी, पूरा इंटरनेशनल लेवल पे काम होगा। हमारा यहाँ पर सिर्फ एक मकसद है, जो सबसे बड़ा मकसद ये है कि ये जो डिस्टॉर्टेड फैक्ट्स हैं या जो फेक न्यूज़ है या जो एक तरफा न्यूज़ दिखाई जा रही है, इसको प्रॉपरली सही तरीके से दिखाना, और जिसको हम हिंदू फोबिया के नाम से, जैसे मैं कह रहा हूँ, कि उस चीज़ को क्लियर करना कि ऐसा कुछ नहीं है, इसके पीछे जो रीज़न्स हैं वो अलग हैं। वो रीज़न क्या हैं, आज तक कोई भी मीडिया उसको एक तरफा, सिर्फ एक तरफा करके दिखा रहा है, उसको पूरी टोटैलिटी में, टोटैलिटेरियम में उसकी जो इमेज है वो नहीं आ रही है। तो हिंदू फोरम की तरफ से हम ये पूरा हमारा एक मुहिम चला रहे हैं, हम कई दशकों से ये काम चल रहा है, पर इसको अब हमने एक प्रॉपर फॉर्म दिया है, इसको एक हमने लीगल एंटिटी बना के सामने रखा है, ताकि हम इसको प्रॉपरली, चाहे वो किसी संस्था के सामने हो, चाहे वो किसी गवर्नमेंट के सामने हो, असली फैक्ट्स को पेश कर सकें। आपने कहा कि असली फैक्ट को पेश कर सकें, राव साहब, ये एक लीगल एंटिटी बन चुकी है, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन हिंदू फोरम कनाडा के नाम से जो ग्रोइंग हिंदू फोबिया के खिलाफ विरोध करेगी, जो हिंदू बैशिंग है उसको डिनाउंस करेगी, लीगल एंटिटी बन गई। बहुत सारी हमारी इंडो कैनेडियन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, सब बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, सब अच्छा काम कर रहे हैं, मगर हिंदू फोरम कनाडा का लगता है जो जो मिशन है, जो टारगेट है, वो एक तरह से तस्वीर का एक्चुअल जो फैक्ट्स हैं, एक्चुअल फैक्ट्स बताना है, धर्मा के बारे में, भारत के बारे में, हमारा जो हिंदू डायस्पोरा यहाँ पे रहता है उसके बारे में। चूंकि राव साहब, ये एक इमेज क्वाइंट किया जा रहा है कि हिंदू जो वर्ड है जो बरतेगा वो एक्सट्रीमिस्ट होगा, सो सैडली ये अब जैसे एक वेस्टर्नर मीडिया की एक तरह से मूव है। तो अब हिंदू फोरम कनाडा लीगल एंटिटी है, उसकी सारी जो पोजिशनिंग है वो क्लियर है, पॉलिसीज क्लियर है, तो हम ये तो कह रहे हैं कि हम इसको काउंटर करेंगे, मगर कैसे करेंगे? काउंटर करेंगे मींस, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू हैव इनफ रिसोर्सेज विच वी आर हैविंग, एंड वी आर प्रोफेशनल पीपल हु आर एसोसिएट विद द ऑर्गेनाइजेशन, एंड वी आर केपेबल ऑफ काउंटर प्रोडक्टिव विद ऑल द नेगेटिव फैक्ट्स विच दे आर डिस्टोर्टिंग फैक्ट्स विच आर प्रोपगेटेड, एंड आवर मेन गोल इज टू यूनाइट एंड कम्बैट दिस हॉक्स न्यूज एंड प्रेजेंट द फैक्ट्स, दैट इज माई मेन टारगेट। और इसमें अगर हम कोई बातचीत शामिल करना चाहें राव साहब, तो क्या आप समझते हैं कि व्हाट वी आर मिसिंग इन आर दिस स्मॉल कन्वर्सेशन? वी आर मिसिंग बेसिकली, वी आर नॉट एबल टू प्रोजेक्ट आवर ग्रुप एंड वी आर नॉट एबल टू प्रेजेंट द फैक्ट्स, यू नो, अनफॉर्चुनेटली नाउ सिंस वी आर फॉर्म्ड अ लीगल एंटिटी वील बी प्रेजेंटिंग द फैक्ट्स, एंड वॉट एवर the distorted facts which are presented by the Western media and the international media, will be countering them and will talk to them and will write a letters and will talk to the politicians and everybody, will explain them that like our situation and everything. And Hindu Forum Canada is formed only not for protecting Hindu Forum, we will be protecting different various religious groups also, that is our main goal. And also we are planning lot of activities. Hindu Forum Canada is not only for towards Hindu phobia, we'll be bringing some Sikh and Hindu families from Afghanistan who are persecuted there. Even if they are taking to India, they'll cause a racist. But if I bring them to Canada, at least I will not be called as a racist. No? That is our main goal. So we'll be sponsoring several families from all over the world who are persecuted. Doesn't matter, Hindu, Muslim or Christian, who are having some issues, we'll bring them to Canada. At least when I bring to Canada, they will all call me racist. If Indian government is giving them citizenship, they are calling racist. So that is our main goal, you know, to bring persecuted people to Canada. That is also one of the planning we have in Hindu Forum Canada.
So I'm glad you broadened the picture of Hindu Forum Canada. Mm. It's not just to counter Hinduphobia. It's not just to counter false propaganda. You'll be doing lots of groundworks for persecuted communities, particularly in Pakistan. As we all know, the situation of Hindu and Sikh in Pakistan. The girls are being forced marriages, being forced converted to Islam. So these are the big concerns. And I hope Hindu Forum Canada probably is also going to do social get-together for community as well. Definitely. Our main goal is to make a lot of social communities. And also main goal is to bring the persecuted people to come to Canada and bring them proper resolution and everything, residency and everything. And all the same time, what we want to do is, we want to provide enough resources for them who are coming here in Canada. And in order to do that, Hindu Forum Canada has to gather resources. And we are going to achieve all the resources, what we need in order to settle persecuted people in Canada. Baba Sahib, in the end, I would like to know your perspective about this forum and about the whole struggle behind it. See, it's definitely when an organization starts something like this, it's always there's always struggles about getting the resources and doing and so forth. But I'm not going to discuss that, as Mr. Rao has very rightly said that resources are the key for success of any organization that happens. Now, when we are talking of the Hindu Forum Canada, especially with this one, hamara jo main platform jo hai, it's purely based on Sanatan Dharma. And we all know it. Sanatan Dharma jo hai shuru se ek shanti priya dharma hai. Aaj tak puri history mein, pure itihas mein, jahan bhi aap dekh lijiye, kahin par aisa nahi hua jahan par ke Sanatan Dharma ke karan kahin par koi dange ya fasad ya aise koi killing ki gayi ho, chahe wo families mein ho, chahe wo dusron ke liye ho, hamesha kisi na kisi ki sahayata ke liye, madad ke liye, hamesha unke udhar ke liye khade hue hain. Yahi Hindu Forum ka bhi ek maqsad hai. वो सिर्फ ये नहीं है कि हम सिर्फ हिंदू के लिए ही काम करेंगे, ये जो है पूरी संसार के लिए है, चाहे वो किसी भी धर्म से हो, जिसको जहाँ ज़रूरत पड़ेगी हम इतने रिसोर्सेज यहाँ इकट्ठे कर देंगे, इतना उनको एक प्लेटफॉर्म दे देंगे कि जहाँ पर कोई भी आके अपनी आवाज़ उठा सकता है. और जहाँ तक हिंदू फोबिया की बात है, और मैं वहीं पर आऊँगा, क्योंकि आज के सबसे पहला हमारा मकसद यही है कि जो आज के दिन में इंडिया में, हमारे हिंदुस्तान में ये जो चीज़ें हो रही हैं, जिसको सिर्फ़ एक तरफ़ा दिखाया जा रहा है, हम उस पिक्चर को, डिस्टॉर्टेड पिक्चर को निकाल के एक क्लियर पिक्चर सबके सामने रखेंगे, और ये वेस्टर्न मीडिया को पूरी तरह से कहने पर मजबूर कर देंगे कि वहाँ जो हो रहा है ये कोई कम्युनल राइट्स नहीं है. These are not at all communal rights. There is nothing called Hinduphobia. It's not against any one particular religion that's happening over there. That's what Hindu Forum is for. Viewers, you're watching Bila Takallu with Tahir Gora. We are going to take a short break. Stay tuned with us. Welcome back, viewers. Baatcheet kar rahe hain Hindu Forum Canada aur jo usko challenges darpesh hain uske hawale se. Mere saath is waqt Hindu Forum Canada ke do aur directors aan jude hain. मनीष भाई और डॉक्टर राज कपाल. मनीष भाई, हम पहले हिस्सा में राव साहब और बाबा साहब से बातचीत कर रहे थे कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन बनी है कनाडा में, इस ऑर्गेनाइजेशन के राही किस तरह हम जो प्रोपेगेंडा चल रहा है, एज डायरेक्टर हाउ डू यू फील कि उसको कैसे हम काउंटर करें? ताहिर भाई, बात यह है कि आज की डेट में हो क्या रहा है, पिछले कुछ सालों से हम देख रहे हैं कि हिंदू फोबिया, हमें अब लेटेस्ट देखा होगा कि तुलसी गोबार का भी ट्वीट चल रहा है अगेंस्ट हिंदू फोबिया विच इज़ बीइंग रनिंग इन यूएस अमेरिका, बिकॉज ही इज़ अ कैंडिडेट, शी वाज अ कैंडिडेट फॉर यूएस प्रेसिडेंशियल कैंपेन, राइट. तो उसमें हो क्या है, बिकॉज द व्हाट वी नीड टू डू, जो हमने सब सोच रहे थे कि हाउ वी नीड टू पोजिशन आर सेल्फ, अब हो क्या रहा है कि एवरीबडी इज़ जस्ट मूविंग अराउंड कि कुछ भी हो हिंदूज ने किया है, इंडिया में कुछ भी हो रहा है कम्युनल, कुछ भी हो, चाहे अब दिल्ली राइट्स की बात ले लो. अब दिल्ली राइट्स में हम बात कर रहे थे कि 53 कैजुअलिटी हो चुकी हैं अभी तक, प्लस 200 एंड अबव आर स्टिल इंजर्ड एंड दे आर फाइटिंग फॉर देयर लाइफ, ठीक है. अब उसमें एवरीबॉडी इज़ टॉकिंग अबाउट कि हिंदूज हैं, हिंदूज ने कर दिया, कम्युनल हो गया, हिंदूज ने प्लान किया, बट नोबडी इज़ टॉकिंग अबाउट कि जो 53 कैजुअलिटीज हैं उसमें कितने हिंदू हैं, कितने मुस्लिम हैं, नोबडी नोज. वी शुड टॉक अबाउट कि 53 इंपॉर्टेंट ह्यूमन लाइफ्स हैव गॉन,
कि जिसके घर में बेटा चला गया अब उसका बेटा वापस नहीं आएगा, बिकॉज आई वॉज रीडिंग समवेयर की वन गाय डेट हु जस्ट गॉट मैरिड 8 days बिफोर. जस्ट थिंक अबाउट द फैमिली ऑफ लाइक वट इज बींग वट विल हैपन टू हिज वाइफ, वट विल हैपन टू हिज मदर फादर, हु विल टेक केयर ऑफ दैम. वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट दैट. वी आर जस्ट टॉकिंग अबाउट कि हिंदू थे, हिंदू ने कर दिया, मुस्लिम ने कर दिया. वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट ह्यूमन्स. Before Hindu, before Muslim, before Christian, we are humans, right? Right. So we need to make sure we keep whatever we are doing, whether we are doing in the right way or wrong. So that's because being a Hindu from Canada, we just need to position ourselves that as a human, jo Sanatan Dharma bolta ki we accept everything, everybody. So we are the, we don't say that wo Muslim hai, so we don't accept them, wo Christian hai, we don't accept them. Right, so we just need to position ourselves in a way ki that we should be human first, after that we should be Hindu, Muslim, Christian or some other religion. Badi ahem baat ki, bahut badhiya dhang se aapne sari situation ko bataya, Dr. Rajagopal sir. Haan ji, ye jo daily rights ke silsile mein hamare upar yahan impact padta hai, Canada mein, agar hum America mein rehte ho, jahan kahin bhi rehte ho, ek khaas tarah ka propaganda chal raha hai. Us propaganda की रोशनी में हम सोचते हैं कि हम इस तरह काउंटर करेंगे चीज़ों को, हिंदू फॉरम कनाडा इस तरह चलेगा. तो कैसे आप समझते हैं कि हिंदू फॉरम कनाडा कैसे काउंटर करेगा? देखो, जैसे मनीष भाई ने बोला, पहले बाबा जी ने भी बोला, हमारी प्लान किसी भी रिलीजन के अगेंस्ट हम नहीं हैं. इसमें भी अगर हम बैठे हैं, वी आर डिफरेंट रिलीजन के भी हो सकते हैं. हिंदू फॉरम कनाडा यही नहीं है कि सिर्फ हिंदू ही उसके मेंबर होंगे, उसमें मुस्लिम, सिख, वट एवर द रिलीजन, क्रिश्चन, जो भी आना चाहता है. तो हमारा गोल एवेंचुअली ह्यूमैनिटी को बचाना है. तो जो जहाँ पे हो रहा है, द मेन रीज़न जिसके कारण राव साहब ने इनिशिएटिव लिया हिंदू फॉरम कनाडा और आपने इनिशिएटिव लिया बनाने के लिए, उसका मेन रीज़न यही है कि जो जहाँ पे लोगों को नॉलेज ही नहीं है. जैसे आपने CTV का क्लिप दिखाया और 2-3 क्लिप दिखाए कि दे डोंट नो, 40 बंदे इकट्ठे होकर कि मोदी गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोल रहे हैं कि मोदी जी ने कितने अच्छे अच्छे काम किए हैं, वो कोई नहीं सुनाता. ठीक है, उन्होंने ऐसा नहीं कि जो काम किया वो हिंदुओं के लिए किया. इट्स नॉट, जो अगर किसी गरीब लेडी को सिलेंडर दिया, चाहे वो हिंदू है, चाहे वो मुस्लिम है, चाहे वो सिख है, सभी को मिले. अगर गरीबों को किसी को घर मिला तो सभी को मिले. ये नहीं कि उन्होंने देखा कि भी मैं ये घर हिंदू को ही दूंगा क्योंकि वो मेरी वोट बैंक है. नो डाउट हिंदुओं ने उनको वोट दिया. हिंदू इज़ मेजोरिटी ओवर देयर. तो हर कंट्री में होता ही है ना, जो मेजोरिटी होता है. जैसे हम अभी कैनेडा में हैं, वी हैव टू रिस्पेक्ट क्रिश्चियनिटी. अगर कि वी देयर, इट्स देयर कंट्री. हम आकर उनको, उन्होंने हमें इस कंट्री में रहने को दिया, इतना अच्छा माहौल दिया. ठीक नहीं, अगर हम आकर उनको ही तंग करने लगें तो देन दे विल डेफिनेटली गेट अगेंस्ट अस. तो हमारा जो हिंदू फॉरम का है, इसमें हमें सिर्फ अपने सनातन धर्म के जो प्रिंसिपल्स हैं उसके बेस पर रहते हुए, अपने जो इंडिया में जो प्रॉब्लम हो रही है, जहाँ इंडिया के गेंस या हिंदुइज्म के गेंस, लोगों को सिर्फ हमने नॉलेज देना है कि जैसे बलजीत भाई ने बोला था कि हिंदुइज्म जो शुरू से जब से भी है, कभी भी किसी उस दूसरे देश पर अटैक नहीं किया. तो इतने बड़े बड़े राजा थे, अगर देखा जाए सिकंदर को, जो अभी भी हिस्ट्री, इवन पाकिस्तान के TV चैनल पर भी मैं देख रहा था, सिकंदर को सिर्फ एक बंदे नहीं हराया, पोरस ने. किसी से नहीं हारा था वो दुनिया से. सो अगर चाहता तो सिकंदर को हराने के बाद पोरस भी पूरी दुनिया को कैप्चर कर सकता था. सो हमारा जो मेन एम है कि वी आर वेरी शांति प्रिय लोग हैं. हम चाहते हैं कि लोगों को हमारा एजेंडा पता चले एंड फ्यूचर में हम और भी अच्छे अच्छे काम करते रहें. बड़ी अहम बात है. मैं राव साहब आप ही की तरफ आ रहा हूँ. हमारे जो दोनों साथी डायरेक्टर्स ने बातचीत की, मनीष भाई ने और डॉक्टर राजगोपाल ने, वो बहुत इम्पॉर्टेंट है. अब जो बात हम पीछे कर रहे थे, मैं आपके साथ कर रहा था, अब अगर उसको हम आगे लेकर चलें तो कैसे आप इस पिक्चर को एक ब्रॉडर पिक्चर में देखते हैं? मैं एक चीज़ डॉक्टर साहब और मनीष साहब के थोड़े क्लैरिफाई करना चाहता हूँ. ओके, महाभारत में लिखा प्रणाम का परिणाम आशीर्वाद होता है. तो हिंदुस्तान में हमने प्रतीक्षा का परिणाम क्या है बताइए. अभी हमने 1947 से प्रतीक्षा किया कि कभी ना कभी पीस हो जाए, कभी ना कभी पीस हो जाए, कुछ नहीं हो रहा. हिंदुओं को बदनाम होते जा रहे, हिंदुओं को बदनाम होते जा रहे. एग्जाम्पल डॉक्टर साहब ने बोला कनाडा में एक क्रिश्चियन कंट्री है. वी अंडरस्टैंड दैट दिस कंट्री इज़ अ क्रिश्चियन कंट्री. यू आर रिमेंबर, यू आर अ मुस्लिम, ही इज़ अ सिख, आई एम हिंदू. एग्जाम्पल, वी आर अ पार्ट ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन. व्हेन यू कम टू दिस कंट्री, don't bring your baggage to this country. Okay, don't bring your garbage to this country. You want to practice your culture, go home and practice. Don't impose your culture on me, or don't impose your culture on me, how to practice, what to do. If you want to practice, practice, but
don't tarnish the Canadian society. Don't blame the Canadians. Canadian society is a tolerant society. Don't impose your culture on me. That's my message. देखिए राव साहब, एक तो कल्चर की बात होती है. कल्चर तो हम मल्टीकल्चरल सोसाइटी में रहते हैं. भारत एक मल्टीकल्चरल सोसाइटी है फॉर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम. अच्छा, उसमें कल्चर्स ऐसे ही होते हैं कि मैं होली भी मनाऊं, आप मेरे साथ ईद की सवैयाँ भी खाएं और हम जाके बलजीत के पास जाके बैसाखी भी मनाएं. तो ये तो है मल्टीकल्चरल. लेकिन जब मैं ये कहूँगा कि मैं अपने धर्म को, मेरा धर्म सुपीरियर है सबसे, तो वहाँ पे क्लैश होता है. हिंदू फोरम कनाडा मुझे लगता है कि एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो जो यही मैसेज प्रॉबली देना चाह रही है कि हमें किसी के ऊपर सुपीरियर नहीं होना, मगर किसी को इन्फीरियर भी नहीं कर बनने देना. किसी को ये हक भी नहीं है कि वो मुझे टॉन्ट करे और मुझे टारगेट करे. जैसा कि हम देख रहे हैं कि मुझे अब ये बात कहने दें, मैं दिल की बात करता हूँ कि मुझे यूँ लगता है कि जैसे मेजोरिटी हिंदूज ऑफ भारत आर बीइंग हॉस्टेज बाय सम इलीट माइनॉरिटी, यू नो दैट्स राइट, दैट इज नॉट फेयर. वो तो मुझे साउथ अफ्रीका याद आता है कि थोड़ी माइनॉरिटी ने पूरी मेजोरिटी को हॉस्टेज बनाया हुआ था. यही काम जो मुस्लिम इन्वेडर्स आए थे भारत में, उन्होंने यही किया, माइनॉरिटी ने इन हॉस्टेज बना दिया. यही काम ब्रिटिश राज वालों ने किया. बाबा साहब, मैं जैसा सोच रहा हूँ, आप इस बात को कैसे आगे बढ़ाएंगे? देखिए, ये जो मैं तो इसी बात से शुरू करूँगा, जैसे मनीष जी ने कहा कि यू नो व्हाट, इतनी सारी लाइफ्स वहाँ गई हैं, इन नो मैटर व्हाट, किसी भी रिलीजन में छोड़ो, किसी भी इंसानियत के तौर पर अगर हम देखें और जो हमारा हिंदू फोरम के हिसाब से चल रहे हैं, यू नो इवन अ सिंगल लाइफ लॉस्ट इज़ टू मैनी लाइफ्स लॉस्ट इन एनी सच इंसिडेंट. सो वी हैव टू कंडेम दिस थिंग कि जो वहाँ पर हो रहा है वो बिल्कुल भी इंसानियत के तरीके में या इंसानियत के तौर तरीके में नहीं काउंट होता. बट मिस्टर बाबा, आई वांट टू आस्क वन मिनट. जी, द वेस्टर्न मीडिया इज प्रेजेंटिंग द डिस्टोर्टेड फैक्ट्स. दिस इज व्हाट वी आर, आई एम कमिंग कि ये जो, लेकिन उस, नो यू आर कंडेमिंग, बट यू आल्सो हैव टू कंडेम द वेस्टर्न मीडिया एंड अदर मीडियाज हु आर डिस्टोर्टिंग द फैक्ट्स, प्रेजेंटिंग द होक्स न्यूज. दे आर प्रेजेंटिंग हिंदूज आर एज अ टेररिस्ट. दैट्स व्हाट दे आर प्रेजेंटिंग. एंड दैट इज वेयर वी, दिस फोरम हैज बीन फॉर्मड, एंड आवर मोटिव इज दैट वी वांट टू ब्रिंग द रियलिटी आउट देयर. कुछ इंस्टीट्यूशंस जो अपने सिर्फ एक ही तरफ का पिक्चर को लेके यहाँ के मीडिया को डिस्ट्रॉट कर रही हैं, यहाँ के मीडिया को मैनिपुलेट कर रही हैं, एंड दिस इज़ वेयर हिंदू फोरम विल कम अप विद द राइट, द एक्चुअल इमेज के व्हाट हैपेंड ओवर देयर इज़ नॉट कम्युनल राइट, इट्स जस्ट अ वे ऑफ क्रिएटिंग अ हिंदूफोबिया. इट्स नॉट समथिंग अगेंस्ट वन कम्युनिटी अगेंस्ट द अदर. इट्स नॉट एनीथिंग अ रिलीजन अगेंस्ट अ रिलीजन. इट्स नॉट बाई सेइंग दैट बिकॉज द हेड ऑफ द स्टेट ओवर देयर इन इंडिया इज अ हिंदू सो ही इज doing everything against every other religion. That is not the reality. And this is what Hindu Forum is going to project the right way, that it is not, Hindus are not terrorists. They had never been terrorists. It's, we all know it. Yeah. Why to label one of the most peaceful, accepted, tolerant religion or a community in this form and right now, just in the last few years? That is what we want to bring it up there, that it is not the right image that's being shown out there. The news which is going out there is all distorted news. It's all one-sided, just to have few organizations taking advantage of it for their own benefits. So our goal was forming this Hindu Forum Canada. Is main objective is to present the facts. Taisa to jo bhi ho raha na media mein, jo galat ho raha na, sab kisi bhi tarah हमें ठीक करना जरूरी है, चाहे कुछ भी हो जाए. मतलब उनको उनको पिक्चर सही वाली बताना जरूरी है. डेफिनेटली सर, आज हम सब किसी ना किसी ऐसे मकाम से गुजरे हैं हमारी लाइफ में. मैं भी निकला हूँ उस जगह से हूँ. पंजाब जो है, दैट्स कंसिडर्ड टू बी वन ऑफ द मोस्ट डिस्टर्ब्ड प्लेस सिंस सेंचुरीज, बिकॉज चाहे वो यू नो फॉरेन अटैकर्स आ रहे थे, बीइंग द रूट टू एंटर इंडिया, राइट, बट वी नेवर वेंट अगेंस्ट एनी वन. वी नेवर टुक फर्स्ट स्टेप टू टेक से ओके यू नो हथियार उठाओ तो चलो मारना शुरू कर दो. व्हाई? बिकॉज वी ऑलवेज एक्सेप्टेड इट एंड वी नो द फैक्ट्स एंड द फिगर्स. बट राइट नाउ जो चल रहा है वो ठीक नहीं है. इसी को सही तरीके से दिखाने के लिए, एंड आई थिंक यू ऑल विल अग्री विद अस दैट वी वॉन्ट टू प्रेजेंट द राइट पिक्चर आउट देयर. देर इज नथिंग, नो रिलीजन शुड बी कॉल्ड अ टेररिस्ट रिलीजन, पीरियड.
No, वो बिल्कुल ठीक है. इसमें सिर्फ रिलीजन का मसला नहीं है. इस वक्त तो मसला पूरी कम्युनिटी को डिफेम करने का बना, पूरा इंडिया को डिफेम, ठीक है, पूरा इंडिया को डिफेम किया जा रहा है, डिफेम करने का है. उसमें पर्टिकुलरली जो टारगेट है हिंदू कम्युनिटी, वो हिंदू कम्युनिटी है. डॉक्टर साहब, हिंदू कम्युनिटी भी इसीलिए इन्होंने ज्यादा किया ना, क्योंकि मोदी साहब जब से सेकंड टाइम आ गए विद एक्स्ट्रा मेजोरिटी, राइट, तो नेचुरली बीइंग मतलब कि उनको वो मंदिर जाते हैं, टीवी में लाइव दिखाते हैं, लोगों को लगा कि पता नहीं यार ये सभी दूसरे धर्मों को कन्वर्ट कर देंगे. हिंदुइज्म में तो वो है ही नहीं, हम तो कन्वर्ट किसी को करते ही नहीं. तो जो बाय बर्थ हिंदू है वही बाय बर्थ हिंदू है, कोई करने की पॉलिसी नहीं है. मैं तो खुद कन्वर्ट होना चाहता था, मैंने कईयों से पूछा, उन्होंने कहा कि यार तुम दिल से मानते हो तो ठीक है, दिल से मानते हो हिंदुइज्म में कन्वर्जन है ही नहीं. हां तो जब है ही नहीं तो वो क्या हुआ कि जो मोदी साहब सेकंड टाइम जीतने के बाद है ना, उनको लगा कि यार दिस मैन ये तो हारेगा नहीं कभी, तो कोई ना कोई जो दूसरी ओपोजिशन पार्टीज हैं, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, ममता, ये सभी क्या कोई ना कोई प्लानिंग करते रहते हैं. वो फिर चिंगारी दे कर, क्योंकि वोट भी लेनी है ना. जैसे आपको दिल्ली को और हवा किसने दी होगी, नेचुरली आम आदमी पार्टी ने. उन्होंने काम तो अच्छे किए होंगे तभी जीते हैं, मगर वो एक्स्ट्रा वोट जो मिनोरिटी की सभी 100% वोट लेने के लिए. तो अभी ये ज़्यादा काम क्या हो रहा है, जो आपने बोला कि जो ग्रुप है उनको वोट के लिए, जो बेचारे अनएजुकेटेड मुस्लिम होंगे उनको भी तुम्हारे को कन्वर्ट कर देंगे, तुम्हारे को जहाँ से निकाल देंगे. जबकि कोई CAA की अगर कोई बंदा स्टडी करे उसमें कोई ऐसा नहीं है, उसमें सिर्फ यही लिखा कि जो मिनोरिटीज हिंदू, क्रिश्चियन, सिख, जैन, बुद्धिस्ट जो भी हैं भाई, अगर उनको पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में कोई प्रॉब्लम आ रही है, वी विल एक्सेप्ट देम. अगर हम उसमें, जैसे हमने लास्ट टाइम भी बात की थी, अगर हम मुस्लिम को भी उसमें ऐड कर लेंगे, फिर तो वो तीनों कंट्री की एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगी ना. फिर तो एक ही कर दो ना. हमने तो उनको रिस्पेक्ट दिया. दूसरी बात ये ताहिर साहब, आप याद होगा 2015-16 के बाद, मुझे याद नहीं है, मोदी साहब गए थे श्रीलंका में जी, जाफना में, राइट. पहला प्राइम मिनिस्टर है हिंदुस्तान का जो जाफना में गया, दुनिया के प्राइम मिनिस्टर, पहले प्राइम मिनिस्टर जो जाफना गया था. जाफना में कम से कम 20,000 घर बनाए हैं, हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन सबके लिए घर बना के हिंदू इंडियन गवर्नमेंट ने किया था. उधर का रेसिस कहाँ है सर, वहाँ हिंदूफोबिया किधर है वहाँ? कितने मुसलमानों, कितने क्रिश्चियन, कितने हिंदुओं को गांव में, हिंदुस्तान ने 20,000 घर बना के दिए. राइट. मैं कि मनीष भाई आपकी तरफ आता हूँ, जैसे कि बातें डॉक्टर राय साहब भी कर रहे हैं, राव साहब भी कर रहे हैं और बाबा साहब भी कर रहे हैं, वो जो एक ख़ास पर्सपेक्टिव आजकल बिल्ड किया जा रहा है, ख़ासतौर पर डेली राइट्स को बढ़ा चढ़ा के एक पैरानोया बना के पेश कर रहे हैं, तो उसके सिलसिला में हमें यहाँ पर कितनी अवेयरनेस, नॉट जस्ट इन मीडिया, नॉट जस्ट विद इन पोलिटिकल सर्कल्स, आम जनता में भी कितनी अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए, और आपके ख्याल में हिंदू फोरम कैनेडा इसमें क्या किरदार अदा कर सकता है? देखिए ताहिर भाई, अवेयरनेस क्रिएट करनी पड़ेगी, क्योंकि जैसे हम बात कर रहे हैं दिल्ली राइट्स की बात कर रहे हैं, कि एवरीबडी सेइंग इट वाज ए स्ट्रक्चर्ड राइट्स, कि हिंदूज ने स्ट्रक्चर्ड वे से किया, प्लान्ड वे में था. अगर न्यूयॉर्क टाइम्स देख लो, आप वाशिंगटन पोस्ट देख लो, या अल जजीरा देख लो, या BBC देखो, एवरीबडी सेइंग बिकॉज ऑफ हिंदूफोबिया इट वॉज स्ट्रक्चर्ड रायट्स, प्लान्ड बाई हिंदू पीपल, और सिस्टमेटिक तरीके से उन्होंने मुस्लिम्स को टारगेट किया. बट इफ़ यू टॉक अबाउट कि जो अभी तक आई डोंट नो, क्योंकि वी आर सिटिंग हियर, वी डोंट नो वॉट एग्जैक्टली हैपन्ड देयर, बट अभी तक जो पता लगा है कि जो एक बंदा अभी तक पकड़ा गया है, ठीक है, मिस्टर ताहिर, आई थिंक ही वॉज नेम वॉज मिस्टर ताहिर, हु वॉज लाइक लोकल म्यूनसिपल काउंसिलर ऑफ आम आदमी पार्टी, उसके घर से जो सामान मिला है, जिस तरीके से सामान मिला है, सो इट रियली शोज इट वॉज स्ट्रक्चर्ड वे, पूरा सिस्टमेटिक था, प्लान था, स्ट्रक्चर्ड वे बाय पर्टिकुलर कम्युनिटी. But please, that's why I'm coming to that point. But unfortunately, he was not a Hindu, right? He was not a Sikh. He was not a Christian, right? Unfortunately, he belongs to a different community. Right. और जिस community को बोला जा रहा है कि उस community के ऊपर target हुआ है. Right. ठीक है, तो I want to name one person, Mr. Ankit Sharma, yeah, who was an officer in intelligence bureau, was just 22 years old, and he was killed brutally. More than 100 times that knife has been used for on his body. Mike. And it's not an, it's completely inhuman, of course, right? And but still we are talking, we are saying that it's all the and Hindu no people mention who have of done Ankit that Sharma in no, nobody is mentioning, nobody is mention talking about that, no mentioning of dead constable, no mentioning of many Hindu brothers and sisters whose bodies were recovered, humiliated. Thank you still, very much. But I'm coming to, yes, but still, yes, I'm not saying that it's Hindu or Muslim. Right. But before Hindu Muslim, it should be human. It should be human. Of course. We should talk about 53 human bodies. Right. Humans who have been lost their lives and what is going to happen with their families, right?
So being Hindu, we are talking about that. We are not talking about any particular religion, but we are being targeted all over world because of Hindu-phobia and everybody is targeting us. Humanity is सबसे ऊपर है ना? जी जी. And another कोई आखर word. Just मैं ये कहना चाहता हूँ. Israeli Prime Minister ने सिखाया कल नमस्ते बोलो. हाथ नहीं मिला. बिन्जन माने नतन्याहु नमस्ते. Thank you very much. नमस्ते directors. नमस्ते. Thank you very much. व्यूज आपने बातचीत सुनी डायरेक्टर्स हिंदू फोरम कनाडा की. हम इनकी बहुत सारी बातचीत आपके साथ शेयर करते रहेंगे. पहले भी हमने एक शो किया, मकसद सिर्फ ये है कि हम मीडिया के राही एक अवेयरनेस क्रिएट करें और ये एक तरह से अपनी बरादरी, अपनी कम्युनिटी को, अपनी डायस्पोरा को हौसला दें कि हम जो असल तस्वीर का रुख है वो भी अब दिखाएँगे. हम मीडिया को, वेस्टर्न पॉलिटिशियंस को और समाज को बताएंगे कि वो हिंदू फोबिया का सिर्फ और सिर्फ सहारा लेके हिंदू कम्युनिटी को टारगेट ना करें, हिंदू फोबिया को ना बढ़ाएं, क्योंकि ये एक बहुत ही दुख वाली बात है, बुरी बात है किसी कम्युनिटी को टारगेट करना, जैसा कि वेस्टर्न मीडिया कर रहा है, जैसा कि वेस्टर्न इंटरेस्ट वाले लोग कर रहे हैं. देयर मस्ट बी एन एंड टू इट. थैंक यू फॉर वॉचिंग बिला तकल्लुफ़ विद ताहिर गोरा टुडे.